लाल वाला इंडिकेटर आ गया, देख सकते हो। और कूलर जैसे चालू कर रहे गाड़ी तो कूलर चालू हो रहा है, तभी ले जा रहे हैं दुकान पे बताने, तो देख सकते हैं। दो किलोमीटर चल के बंद हो जा रही है गाड़ी, 5 मिनट खड़ी करने के बाद वापस स्टार्ट हो जा रही है। तो वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। कल इंजन में काम करवाया था। देख सकते हैं अभी 500-800 खुल गए हैं हम गाड़ी के। अभी इंजन खोलना बाकी है, तो इंजन में प्रॉब्लम आ रहा था, जो कि साउंड में खड़खड़ा या किट की आवाज़ आ रही थी। अभी इंजन खोल दिया है बाहर। वीडियो को पूरा देखिए एंड तक, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस करो। है RS में 200 में इंजन ही गायब कर दिया है, तो देख सकते हैं आप, जो कि इंजन खोल के बाहर कर दिया है, क्योंकि साउंड प्रॉब्लम आ रहा था RS 200 में। तो ये भाई काम कर रहा है, देख सकते हैं आप। ये भाई इंजन का काम कर रहा है अभी, तो बताता है आगे प्रॉब्लम क्या है। वीडियो में कंटिन्यू बने रहे हैं, और वीडियो पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक कर दो। देख सकते हैं आप, दुकान वाले भैया ने बताया है कि क्रेन शाफ्ट का प्रॉब्लम है, तो डालना पड़ेगा। एक क्रेन शाफ्ट नहीं डालना पड़ेगा, और उसके दोनों तरफ बेरिंग आते हैं, तो एक बेरिंग खरीदना पड़ता है, एक क्रेन शाफ्ट के साथ आता है। क्रेन शाफ्ट निकालेगा। क्रेन शाफ्ट चेक करने का तरीका ये है, जो कि ठोकने पे आवाज़ आती है तो ख़राब है। और ये बताएंगे अभी नई वाली जो कि लाए हैं हम, जिसकी MRP है 3600 कुछ आगे है। अभी इसको बताएंगे अभी चेक करके, जो कि नई वाली, इसमें आवाज़ नहीं आना चाहिए। अभी ठोक के है, इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। मैंने 2 बार ठोक के देख लिया, आवाज़ नहीं आ रही है। नया वाला क्रेन शाफ्ट है, तो देख सकते हैं हमारी एवरेज गाड़ी पुराना है, ख़राब हो गया, इसलिए RS साउंड नहीं दे रही थी। अभी साउंड दे दिया है RS। और उसका भी सामान लेके आ गए हैं फाइनली हम, तो देख सकते हैं। अरे रख दे भाइयों। ये देख रहा है परवीन, मैकेनिक सीखेगा भैया। क्यों भाई, क्लीनिंग कर रहा है क्या? सही से कर देना आप। सामान बाकी ये रहा है। भैया अभी असेंबली चालू करने की शुरुआत कर दिया है, तो देख सकते हैं अभी आधी असेंबली तो हो गई है इंजन की, कर रहे हैं। सामने दिख रहे हैं वाल, जो कि सही है। सील चेन टाइमिंग, देख सकते हैं ऑयल सील चेंज करवा होने में लगा दी। भाई की गाड़ी धुल के तैयार हो गई। अभी कहाँ जाएगा? कॉलेज मनावर घूमेंगे, इधर राउंड मारेंगे। रियल हमारे पास अभी फाइनली ये सिग्नल पुलेन का था, वो
प्रॉब्लम सोल्व हो गया है। तो सब सीट किलवा दिए। तो धोने वाले तो सीटी फाड़ दी है और इधर नंबर प्लेट ही गायब हुआ है, नंबर ही गायब हो गए। कोई नहीं, चलेगा। इधर है अपना, वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। परवीन चलाएगा आज गाड़ी। चला भैया, तैयार होकर चलो हो गए, तो चलते हैं आगे की ओर, घर तरफ निकलते हैं। निकल पड़े मनावर से अभी। लेने जा रहा भैया। चलते हैं आगे की ओर। वीडियो में परवीन आज लेगा कुछ सामान। पेट्रोल डलवाना चांद है। हाँ चांद नहीं डलवाया। धीरे धीरे चांद पटास। इंजन का साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, तो अभी चालू करके बताएंगे। साउंड सुन सकते हैं आप, जैसे कि क्लियर साउंड आ रहा है अभी।